तेजपुर को हो। आज हमको एक लड़की से भेंट हो गया था। I meet a beautiful girl when I was exploring during the road. She was from Tezpur. She was a Nepali guy and she rode Lama. I asked her. She was beautiful. I don't know why did she come here, but I meet her and I was very happy to see her here. I will show you. You can see her. उसको आप लोग देखने के लिए सकेगा हमारा वीडियो में। वो कैसा था, कहाँ से आया था, यह हम पूछने वाला था, लेकिन वो हमसे थोड़ा क्या बोलेगा, शर्म लग रहा था उसको हमको देख के, क्योंकि हमारा नाना वाना था हमारा साथ, वो कोई आदमी था। सो इसलिए वो शर्म से कुछ बोला नहीं, लेकिन वो हम पूछने वाला था। इधर में तो कचहरी आदमी का बाहर में तो है नहीं, ज़्यादा नेपाली तो है नहीं। लेकिन वो तेजपुर से आया, बोला था, हम पूछने वाला था हमारा साथ जाएगा कि नहीं जाएगा, हमारा घर हम लेके जाएगा, लेकिन हमारा दिल इतना बड़ा नहीं है, सो हम पूछा नहीं। आई डिडंट आस्क हर दैट। लड़की तो बहुत खूबसूरत है। हाँ, तो वो लड़की बहुत खूबसूरत था, वो लामा लड़की था। वो कहाँ पर जा रहा है हमको मालूम नहीं है। शायद वो रास्ता भी खो गया, लेकिन हमको पूछने के लिए टाइम मिला ही नहीं, फुर्सत ही नहीं मिला। फुर्सत मिलने से तो हमारा दिल, लेकिन और फिर से एक बार जाके देखने का दिल कर रहे हैं उसको, लेकिन टाइम नहीं है, इतना वक्त नहीं है हमारा पास। सो आई डोंट हैव इनफ टाइम टू गो बैक अगेन। इट इज रेनिंग, यू कैन सी। ये वीडियो कैसे लगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। प्लीज़ डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब आफ्टर व्यूइंग, एंड प्लीज़ वॉच द वीडियो टिल द एंड। ठंडा हावा से ब्ल्याङ्केट लगाइकन उड्छ। यो मेरो नेपाली साथी मिलेको राम्रो छ नि, तेजपुरको हो, शिशुपानीमा मिलेको। हम शिशुपानी में आया था कल घूमने के लिए। हमारा ये नाना है, नाना का भाई बीमार है, इसलिए वो नाना का भाई को हम लोग देखने के लिए आया था। वो भी नाना ही हुआ, ग्रैंडपा। सो अभी हम लोग घर वापस जाने के लिए था, लेकिन अचानक से इतना बड़ा तूफान आ गया, सो उपाय नहीं है, इसलिए हम लोग आज तो जाने के लिए नहीं सकेगा। ऐसे देख रहा है क्या क्या कहाँ कहाँ पर नुकसान हुआ है, ऐसे ही हम लोग घूम रहा है, वो नाना का साथ, ग्रैंडपा का साथ। अच्छा, सो देखते रहो, बनी रहो, जुड़े रहो।